ज रायगढ़ के वसीम आक्रम उनके चाचा शाबीर शरीफ कुरेशी इस मैच का आनंद लेते हुए और जरूर देखिए फिर से एक बार जयेश कर, गेंदबाजी करते हुए ओहो, फिर से एक बार देखिए शानदार गेंद अंदर आती भी बल्लेबाज आदिल कुरैशी को चकमा देती भी गेंद यहां पर डॉट गेंद कमाल की गेंदबाजी आज महाड़ एक्सप्रेस इस मैदान पर गेंदबाजी करते हुए दिखाई दे रहे जयेश खेरकर कपाल की गेंदबाजी इस खिलाड़ी भी ने तहसील में अपना नाम बनाया है और वो आज रेवदंड रेवदंडा के मैदान पर हमें दिखलाते हुए शानदार गेंदबाजी ओहो फिर से एक बार देखिए टप्पा गिरने के बाद गेंद थोड़ी सी अंदर आई राइस भी सरप्राइज की और फिर से एक बार डॉट गेंद की मोहर यहां पर लगती हुई आदिल कुरिशी जैसे बल्लेबाज को यहाँ पर चकमा देते हुए लगातार की दो गेंद कराते हुए गेंदबाज जयेश ओहो फिर से एक बार देखिए चकमा देते हुए लगातार की शानदार गेंदबाजी जयेश खेरकर सेमीफाइनल का मैच है लगा जरूर मैं कहना चाहूंगा नागेश लक्ष्मण सीधा आउट होने के बाद यहाँ पर डॉट पे डॉट कराते हुए कम्बाल की गेंदबाजी पहला और जारी है आदिल कुरिशी या ठिकाणी तीन चेंडू डॉट डिलीवरी काढल्यानंतर बघूया पुढच्या चेंडूवर चांगल्या प्रकारे एक्झिक्यूट करतोय चांगला कनेक्शन होते चेंडू काऊ कॉर्नरच्या डोक्यावर येऊन अप्रतिम सहा चला मैदानात बघूया आपण पहिल्या दिवशी ज्याने अतिशय आक्रमकपणे फलंदाजी बेस्ट बॉलिंग परफॉर्मन्स केला असा ओंकार महाडिक येतोय महाड कडून या ठिकाणी गोलंदाजीसाठी पहिल्या षटकात आपण बघितलं पाच चेंडूंवर एक फक्त बाईकची धाव लेग बाईची ची धाव आली होती नंतरच्या चेंडूवर शेवटच्या षटकार ठोकला होता सात धावा धावपळकावर जयेश लट खेळायलाच तयार चांगला चेंडू हेलिकॉप्टर उडवण्याचा प्रयत्न परंतु अतिशय चांगलं एक सेन्सेबल फिल्डिंग या ठिकाणी बघायला मिळते समय सुचकता बालगतो हा क्षेत्ररक्षक एक धाव मात्र मिळते स्ट्राईक रोटेट केली जाते धावसंख्या येते आठ धावा तुम्ही आदिल कुरेशीला जास्त वेळ बांधू शकत नाही आहेत परंतु त्याने तरी सुद्धा तीन चेंडू निर्धाव खेळले हे महत्वाचं आहे अतिशय चांगलं कौतुक करावं लागेल त्या जयेश खेरकरचं पुन्हा एकदा लोवर टॉस चेंडू चांगल्या पद्धतीने कनेक्ट केलेला चेंडू डीप मिड विकेटच्या क्षेत्रामध्ये एक धाव घेतली क्षेत्रक्षक जोपर्यंत चेंडू फेकेल उचलेल फेकेल तोपर्यंत दोन्ही फलंदाजांनी सहजरित्या पळून दोन धावा पूर्ण केल्या होत्या काऊ कॉर्नरचं ते क्षेत्र होतं दोन धावा अर्जित केल्या जातात धावसंख्या बघतो आपण डबल फिगर्समध्ये पोहोचते दहा धावा ओंकार माडिक इज ऑन द बॉलिंग मार्क लेफ्ट आर्म ओव्हर द विकेटचा मारा खराब चेंडू पुरेपूर चमचार चेंडू डीप स्क्वेअर लेग यांच्या बाहेर असा हा षटकार आला आणि थोडासा अजून सुस्तावलेला आहे आणि त्याची ही सुस्ती दूर केलेली आहे या पहिल्याच चेंडूवर अतिशय चांगला शॉट बघायला मिळाला आदिल कुरेशी कडून लागोपाठच्या चे दोन चेंडूंवर दोन षटकार नाही मगाच्या चे चेंडूवर दोन धावा होत्या नंतरच्या चेंडूवर षटकार धावसंख्या झाली सोळा धावा सिक्स्टीन रन्स ऑन द स्कोर बुक या अशाच पद्धतीची फलंदाजीची आवश्यकता आहे ती थळ संघाला माऊ इलेवन निखिल पवार यांचा हा संघ पुन्हा एकदा चेंडूचा टप्पा माघारी घेतला ग्लोव्जला घासला चेंडू एसटी रक्षकाच्या हातात जाऊन विसावला पण बोट आकाशाकडे गेलं आणि आदिल मात्र स्वतःहून बाहेर गेला आदिल बॅक टू द पॅव्हॅलियन तो जरूर वो सचिन तेंदुलकर सर की तरह मैदान छोड़ते हैं और जरूर उन्होंने वो मैच में दिखा दिया है न्यू बैटर मैदान पर यश मंगेश मात्रे कल के रविंद्र चौलकर के फ्लैट पर लगाने वाले वो छक्के तीन छक्के लगाने वाले खिलाड़ी यश मंगेश मात्रे सेकंड पर बैटर गेंदबाजी करते हुए ओमकार महाड़िक टीम का स्कोर रुका हुआ सोलह रन और इस बार देखिए आड़े बल्ले से खेल दिया है ऑन में फील्डर है फील्ड करेंगे एक रन लेने का मौका इस एक रन के साथ स्कोर में बढ़ोतरी स्कोर जा पहुंचा है ईशा नेगी भाभी के हीरो जर्सी नंबर सत्रह ऋषभ पंत स्कोर कार्ड पर आते हुए इस और के आखिरी गेंद का सामना करेंगे बाइकर मैन थलगांव के जयश लठ ओ शो डन शोडन करना चाहते थे वहां पर फील्डर एक रहना चेष कर जब तक फील्ड करेंगे थ्रो करेंगे तब तक एक ही रन पर संतुष्ट होना होगा अपने विकेट को सैक्रिफाइस किया सर क्योंकि उन्हें पता है हसनैन हनी कुरेशी अभी भी ऑन है क्योंकि हसनैन हसनीब कुरेशी वो याद करो वो मुकाबला वीर दमदार प्रीमियर लीग का और शाबिर इलेवन थर्ड टीम में से क्या बल्लेबाजी की थी सैतालीस रनों का उन पचास रनों का योगदान दिया था आउटस्टैंडिंग बल्लेबाजी वो ही बल्लेबाज हसनैन हनीफ कुरेशी मैदान पर आते हुए आणि दोन्ही फलंदाजांची जोडी या ठिकाणी मैदानात आहे आहे त्यांना माहिती आपल्याला जर जिंकायचं असेल ना जर फायनल मध्ये जर भोसले वॉरियर संघाच्या समोर खेळायचं असेल ना तर मात्र या मॅच मध्ये या षटकामध्ये चांगली कामगिरी करावी लागेल परंतु हा गोलंदा जो गोलंदाज आहे ना छोट्या कदका गोलंदाज छोट्या चणीचा गोलंदाज आहे परंतु कालच्या दिवशी अतिशय चांगली कामगिरी केली होती सोळा अठरा धावा धावपळ करायची एटीन रन्स ऑन द स्कोर बुक शेवटचं षटक मैदानामध्ये आहे बघूया यश मात्रे आणि हंसनेन कुरेशी कशा प्रकारे सिद्धेश मोरेच्या गोलंदाजीचा सामना करतात सिद्धेश मोरे वॉर्मअप करू नका गोलंदाज सिद्धू तुम्ही प्रोफेशनल प्लेयर आहात वारंवार आम्हाला सुचना स्वतःला आम्हाला वाटते आज चलिए मैदान पे जाने फुलटॉस चेंडू उमारण्याचा प्रयत्न मिस टाइम स्ट्रोक व्हॉट इज अंपायर अम्पायर बघूया तिथून आता काय निर्णय येतो थर्ड अंपायर झापाला आहे यस झापाला लागलेला आहे पंच परंतु तरी सुद्धा थर्ड अंपायर बघायचा का आपण यस डीआरएस नाही आहे शटकार यस शटकार षटकार षटकार तरी आहे तो हा ग्राउंडचाच नियम आहे या धाव संख्येत बावीस चोवीस आणि अग्दा बघतोय अतिशय चांगला स्ट्रोक्स गोलंदाजाच्या डोक्यावरून मारलेला चेंडू एक धाव मिळाली हसनेन कुरेशी दुसरी धाव सुद्धा घेते भाग मिल्का भाग अशा पद्धतीने रेस जिंकतोय दोन धावा मिळतायत दोन धावांबरोबर धाव संख्या आहे ती सव्वीस धावा ट्वेंटी सिक्स रन्स ऑन द स्कोर बुक अतिशय चांगला खेळ या ठिकाणी बघायला मिळते दोन चेंडूंचा खेळ संपलाय सव्वीस धावा धावफळकावर लागलेल्या आहेत अद्याप चार चेंडू बाकी आहेत बघूया सिद्धेश कशी गोलंदाजी करतोय हा चेंडू ऑप्शमच्या खूप बाहेर आहे फलंदाज खेळण्याचा प्रयत्न करत नाहीये परंतु पंचांचा इशारा आहे येतोय की या ठिकाणी इट्स अ डिलेवरी वाईट बॉल यस डोंट वाइड बॉलचा इशाराला पंचांचा त्याचप्रमाणे आहे टीम लास्ट ऑफिशियल अंपायर डिसीजन इज लास्ट डिसीजन है गेंदबाजी करने वाली टीम आप जितना अगर देरी करोगे उतना कमिटी आपको पेनालाइज करेगी ये याद रखना है ऑफिशियल अंपायर डिसीजन इज लास्ट डिसीजन व्हाइट यस वाइट इज वाइट, इस वाइट. इस एक्स्ट्रा के साथ स्कोर में बढ़ोती स्कोर जा पहुंचा है सत्ताईस रन सिद्धू फिर से एक बार गेंदबाजी करते हुए स्पेशलिस्ट का हुए इस मैच में ओहो फिर से एक बार देखिए जड़ में डालने की कोशिश से खेल दिया है लॉन्ग ऑन के दिशा में फील्डर है वहां पर जब तक फील्ड करेंगे एक रन लेने का मौका विकास सर एक रन के साथ स्कोर में बढ़ोती स्कोर आगे बढ़ता हुआ अट्ठाईस रन ट्वेंटी एट साइड पर बल्लेबाज फिर से एक बार हसनैन हनीफ कुरेशी सेकेंड पर दोनों लेफ्टी बैटर एडवांटेज है आज देखिए गुटी दीदी दी इस मैच में हमें दिखाई देते हुए पूरे मैदान पर राउंड लगाते हुए और इस राउंड के ऊपर ग्राउंड के ऊपर गेंदबाज को बजाते हुए छटकार डीजे चौतीस रन 34. फिर से एक बार सिद्धू ओहो फिर से एक बार अच्छी गेंद अच्छी तरह से ग्लाव से यहाँ पर प्लेस किया गेंद को ढकेल दिया है एक रन के साथ स्कोर पे बढ़ोतरी स्कोर जा पहुंचा है स्कोर कार्ड पर 35 रन इस ओवर की आखिरी एक गेंद आना बाकी इन्हीं की आखिरी गेंद का सामना करेंगे बैटर फिर से एक बार यश मंगेश मात्रे ओ, फिर से एक बार देखिए वाइट प्लस वन बाईस के रुपए एक रन आता हुआ फिर से एक बार इस दो रनों के साथ स्कोर में बढ़ोती स्कोर जा पहुंचा है थर्टी सेवन सैतीस रन थर्टी सेवन स्कोर कार्ड पर लगते हुए थर्टी सेवन रन स्कोर कार्ड पर, पर, कार पर फिर से एक बार इस ओर की आखिरी एक गेंद का सामना करेंगे बैटर यहां पर हसनैन हनीफ कुरेशी सेमीफाइनल का मैच शानदार मैच इस प्रतियोगिता के द्वारा काफी बढ़िया आयोजन हम देख रहे हैं फिर से एक बार सिद्धू अपने छोर की आखिरी गेंद डालने के लिए तैयार ओहो और इस बार आखिरी गेंद पर विकेट प्राप्त करते हुए बल्लेबाज आउट होते हुए बचे हुए दिखेगा यहां पर सैतीस रन और जीतने के लिए अठारह गेंदे अड़तीस रनों की आवश्यकता है पहला सेमीफाइनल का मैच हम देख रहे हैप्पी स्पोर्ट्स महाड़ खुश खबर है आने वाली इसी मैदान पर स्वर्गीय जनार्दन हले स्मृति चषक पर्व दूसरे डे नाइट की टूर्नामेंट नाइट की टूर्नामेंट होने वाली है जिसका फर्स्ट प्राइज डेढ़ लाख रुपए होगा डेढ़ लाख रुपए फर्स्ट प्राइज और विजेता संगमालक के लिए एक बाइक दी जाएगी तो जरूर आने वाले दूसरे पर्व के लिए टाले बजाए जहाँ पर इसी मैदान पर नाइट की टूर्नामेंट होगी और यह मैं अभी आयोजकों के द्वारा से ऐलान करता हूँ कि जीतने वाले टीम के संग मालक को बाइक दी जाएगी केदार नामदेव साखरकर सद्य रक्षाए खदर रिगराय और उसी साथ ऋषिकेश क्रिकेटर रायगढ़ पुलिस के एक शानदार खिलाड़ी ऋषिकेश नामदेव साखरकर यहाँ पर तस्वीर उनका स्वागत है और जरूर सन्माननीय जनार्दन जी हाले साहब इनके परम मित्र सन्माननीय पांडुरंग जी मुंबईकर उर्फ पांड्या यहां पर तशरीफ लाते हैं उनका भी तय दिल से स्वागत है स्पीड अप करना है कि बासी करने वाली टीम माओविलेवन एक वीराथल गुड्डी दीदी भी यहाँ पर फेर फटका लगाते हुए काफी बढ़िया आयोजन नीनाद हाले और उनके सभी दर्श मान्यवर जिसमें नीरज भोसले रमेश हाले सुयश नाखवा अंकुश हाले नवनाथ हाले प्रवीण हाले निक... निकलेश नंदन रविंद्र चौलकर विजेंद्र खेमकर दत्ता पारखी खुशाल चौलकर सुमित पाटिल यज्ञेश भाजी समर्थ भोसले अक्षय भोसले तुषार मुजावर तांडेल आर्यन तो, तो चंदन हाल गेंदबाजी के लिए तो गेंदबाज अलीबाग एक्सप्रेस एक सुनील फिर से एक बार सूरज कर -करे। ओहो अच्छी गेंद इस बार देखिए ऑन साइड में खेल दिया है लॉन्ग ऑन ओहो पर अच्छा बैकअप अच्छा बैकअप आई एस पी एल आर्यन संतोष कारकर सुखीला माफी नाई और जरूर अच्छा बैकअप वहां पर फील्डर जयशलट के द्वारा इस दो के साथ शुरुआत करते हुए बैटर खेर कर पे ओमकार जबकि जीतने के लिए अड़तीस रनों की आवश्यकता है एक टारगेट सेट किया है और इस बार देखिए जयश खेरकर के स्लॉट में बल्लेबाजी में वजन मिलेंगे रन बिल्कुल आधा डजन शानदार छका प्रतिकार करते हुए बैटर सूरज कर करे ओहो हो फिर से एक बार काफी बुक स्टाइल में खेलते हुए गेंद जाएगी बाउंड्री लाइन के पार शानदार छटकार लगते हुए अलीबाग एक्सप्रेस सुमेध पत्र के ऊपर अटैक करते हुए बैठ और फिर से एक बार सूरज इस बार जड़बे डालने की कोशिश खोद कर खेला है वहां पर नागेश लक्ष्मण फील्ड करते हुए तब तक गेंद तो की मोहर लगती हुई अतिशय चांगला सामना परंतु कर, कर... कौतुक कर, करावं लागेल सूरज करकरीनं काय अफलातून दुसरा षटकार बघितला ना लाजवाब स्टोक होता एक लॉफ्टेड कवर ड्राईव्ह बघायला मिळाला त्याच्याकडून एक षटकार बघायला मिळाला होता पुढच्या चेंडूवर आणखी एक मोठा फटका चेंडू जातोय डीप एक एक्स्ट्रा कव्हरेज मध्ये वन बाउन्स सी मारे शापार चौका चौकार एक दुग्गा अशा प्रकारे त्याच्यावर हल्ला बोल केलेला आहे आणि तब्बल अठरा धावा या पहिल्या पाच चेंडूंमध्ये काढलेल्या आहेत शेवटचा चेंडू सूरज करकरेसाठी बघूया कशा पद्धतीने गोलंदाजी केली जाईल पुढच्या चेंडूवर जोरकस मारण्याचा प्रयत्न चेंडू हवेत क्षेत्ररक्षक चेंडू खाली कोणतीही चूक करत नाहीये आणि फलंदाज बॅक ठेव येणाऱ्या पंचवीस सव्वीस सत्तावीस एप्रिल दोन हजार पंचवीस याचा फर्स्ट प्राइज आहे एक लाख द्वितीय क्रमांक पन्नास हजार तृतीय क्रमांक पंचवीस हजार चतुर्थी क्रमांक पंचवीस हजार आठ संघ ग्रामीण असोसिएशन आठ संघ गाव टू गाव आठ संघ फोर्टी प्लस ओपन आणि आठ संघ आयपीएल फॉरमॅट प्रवेश फी दहा हजार या स्पर्धेसाठी उपस्थित वेलकम वैष्णवी निनाद हाले आशा जनार्दन हाले जय श्री किट बबन जो हमारे जान वाले की सिस्टर है वो यहाँ पर تشریف लाते है। उनका स्वागत सुरेखा भगत बहीन यहां पर تشریف ला चुके उसी सातो साथ राजे जी राजेंद्र भगत इते आले त्यांचा सुद्धा या स्पर्धेच्या माध्यमातून मी स्वागत करतोय मैच चालू किया जाए सर न्यू बॅटर मैदान पर रोहिना जी सा है मीनार पाटिल और सन्मान्य सागर जी पिलवन पालवनकर यहाँ पर सर उनका भी स्वागत है तीन दिन से यहाँ पर योगदान दे रहे ये दोस्ती है और जरूर उस दोस्ती को निभाते हुए त्रिमूर्ति अमर अकबर एंथनी उनका स्वागत होता हुआ गेंदबाजी के हुए गेंदबाज पवन कोंडा जी स्ट्राइक पर बल्लेबाज ओमकार महाड़िक बारह गेंदे बीस रनों की आवश्यकता है ओहो बारह गेंदों में बीस रनों की आवश्यकता रही इस बार देखिए आओ बेखाना ताओ सीधा खेल दिया है शानदार छका प्रभावित किया है कल परसों परसों के दिन से काफी शानदार बल्लेबाजी की और पहली गेंद का सामना करते हुए पवन के ऊपर अटैक किया है और फिर से एक बार देखिए यहाँ पर टॉर्गेट कराते हुए बच्चे में दस गेंदे और जीतने के लिए चौदह रनों की आवश्यकता है एक शानदार मैच काटे की टक्कर सेमीफाइनल का थरार पवन कोंडा जी ओहो इस बार अच्छी गेंद फिर से एक बार खोद कर खेला है फील्डर है वहां पर आशांक साखरकर उर्फ खत्री अच्छी फील्डिंग इसे करके सात स्कोर में बढ़ोती स्कोर जहां पहुंचा है पूजा भाभी के हीरो चेतेश्वर पुजारा जर्सी नंबर 25 स्कोर कार्ड पर जीतने के लिए नौ गेंदे और तेरह रनों की आवश्यकता है अतिशय महत्वपूर्ण सामन्यामध्ये यावेळेला मात्र महाडच्या चा खेळाडूंनी चांगली कामगिरीला सुरुवात केली आहे आता मात्र कर, करामत करून दाखवावी लागेल थोडस चमत्कारिक गोलंदाजी करून दाखवावी लागेल ती पवन कोंडाजीला ओंकार रोहित देसाईच्या बॅटमधून आणखी एक जबरदस्त फटका बघायला मिळतोय हुकचा फटका फाईन लेग सीमारे पार, षटकार के हीरो जर्सी नंबर इकतीस राम हाले स्कोर कार्ड पर आते हुए और जरूर देखिए इस एक रन के सात स्कोर पे बढ़ोती स्कोर जा पहुंचा है नलिनी भाभी के हीरो जर्सी नंबर बत्तीस मुंबई का स्कोर कार्ड पर आते हुए बत्तीस रन स्कोर कार्ड पर एक अच्छा मैच इंटरटेनमेंट और जरूर भोसले वॉरियर्स टीम के कप्तान टॉस तौस्ट के लिए ओहो, फिर से एक बार देखिए अच्छी गेंद यहाँ पर बीट कराते हुए फंसाते हुए चकाते हुए विजय खानेकर सर प्लीज कॉम बॉक्स में भोसले वॉरियर्स पुरस्कृत तलेखा टीम के कप्तान विजय खानेकर सर नीरज जी भोसले पूरा स्कूल तो हम देख रहे हैं उनके मैनेजर रमेश कनखाले सरोरा तीन दिन से देख रहा हूं काफी मेहनत ले रहे उनका मैं आभार व्यक्त करूंगा क्योंकि किसी भी टूर्नामेंट के लिए अगर चार चार लगाने ना तो उसके लिए मेहनत आवश्यकता है एक बार रमेश आले के लिए भी टाला बजाए क्योंकि उन्होंने भी काफी मेहनत की है सुबह से छह बजे आकर इस ग्राउंड का मेंटेन करना ध्यान देना और हमारे ऊपर भी खाना अभिनय के ऊपर ध्यान देना रमेश आले इनका भी मैं तेरे दिल से आभार बच्चे में छह गेंदे और जीतने के लिए छह रनों की आवश्यकता है बत्तीस रन स्कोर कार्ड पर लग चुके गेंदों में छह रनों की आवश्यकता है आर्यन खारकर आई एस पी एल गेंदबाजी के लिए आते हुए स्ट्राइक पर बैठा फिर से एक बार रोहित देसाई जो करता हर गेंदबाज की पिटाई ओहो इस बार अच्छी गेंद डायरेक्ट करने का प्रयास बाल बाल बचे किस्मत हमेशा बहादुरों का साथ देती है और जरूर साथ दिया है रोहित बैटर का अभी स्ट्राइक पर बल्लेबाज ओमकार महड़िक पांच गेंदे पांच रनों की आवश्यकता है कंपलसरी चेस है क्योंकि ये सेमीफाइनल का मैच है इसलिए पांच गेंदों में पांच रन कंपलसरी बनाना है ये ध्यान दीजिए दोनों टीम पाच चेंडू आणि पाच धावांची आवश्यकता आहे बघूया आर्यन खारकर आपल्या आय एस पी एल मधला जो अनुभव आलेला आहे ना तो या ठिकाणी मैदानात आणतोय का कारण समोर फलंदाज जो आहे आक्रमक दर्जाचा असा ओंकार महाडिक चांगला चेंडू चांगल्या पद्धतीने एक्झिक्यूट करतोय चेंडू जातोय सरळ से कार्पेटच्या साहाय्याने लॉंग ऑफला त्या ठिकाणी क्षेत्रक्षण अशांक साखरकर करतोय कोणत्याही प्रकारे हारागिरी करत नाहीये एका धावेवर दोन्ही फलंदाज संतुष्ट होतात धावसंख्येत संख्येत एकची वाढ धावसंख्या चौतीस धावसंख्या पाहिजे चार चेंडू आणि चार धावा चार चेंडू चार धावांची आवश्यकता आहे विजय घाणेकर मार्गक्रमण करत करत आमच्या समार समालोचन कक्षापर्यंत पोहोचत आहेत आ, हा झेंडू बेशर दड़पन ऑफरी तो है चेंडू तीन सर ये गेंद किस लिए उसमें उसना शेदारी अकाउंट में पैसे कम और गूगल पे होता हुआ और इस बार देखिए हो हो पलाली तंगड़ी धरू सारल पुला खालून चेंडू फरार गेंद सीमा पार विनंती असेल गिरी गिरी या आपण लगेच नाणेफेक करूया किती षटका असतील हे आमचे आयोजक आपल्याला सांगतील या ठिकाणी नाणेफेक तर करूया आपण